कार इसका तो चोकरदा न्यू सरोंग है आती था न्यू। अच्छा हाँ अंडरग्राउंड है। अच्छा हाँ उधर जाकर लेकिन ये ना देख मैं हाँ अंडरग्राउंड और ला जनानिया का था परला मर्दाना का था। अच्छा हाँ उस समय भी अलग अलग घाट थे। अलग अलग ये नहीं ये न्यारी बनी मिलाई है। अच्छा डंगरा की नहरी मनसा न्यार की हाँ नहरी अलग अलग सब हाँ अलग या जनानिया की थी वो मर्दानिया की थी। बहुत पुराना इधर है। बहुत पुराना लाल कुआ एक मोजी वाला कुआ हाँ मोदी वाला और बहुत कौन सा पुराना। कुआ है यार? और तो फिर ये पथरा आ गया। अच्छा यूं आ हाँ जी के देखा रे छोरे इसका चोकरदा सुरंग है सुरंग है। सुरंग हाँ इसमें को बीरबानी तो इसमें ना आकर दी परलम ना हार दे मरद। अच्छा हाँ नीचे नीचे जाके यो लाल कुआ लाल कुआ चोकरदा सुरंग इसका यार जनी चौराली सुरंग मानी इसने। अच्छा हाँ नुए जमा नुए अच्छा 1339 का कुआ हाँ बहुत था। ये मशहूर ये मोदी वाला लाल कुआ से सब में पहले तो अच्छा और फिर भाई एक पथराला रहेगी ऊपर ला भाई। ये कुएं थे हाँ एक नूना हाँ बहुत सारे कुएं हुए हाँ ऐसे बहुत घने कुआ पलड़े तो तो मैसूर कुआ यो है ये क्या नाम है इसका? लाल कुआ लाल कुआ कुआ क्या नाम आपका? बलजीत लाठी गांव जुलाना लाठर गांव जुलाना भाई सुरंग भी दिखाई कुआ भी दिखाया वीडियो ने शेयर कर दी।